Hello everyone, welcome to my YouTube channel. So today we will study chemistry, chapter 1, some basic concepts of chemistry. So let's start. Chapter 1. So in this chapter you will study about matter, nature and properties of matter and molality, scientific notation, SI units वगैरह. In this part 1, I will teach you only matter, nature and properties of matter. Okay, so let's start. What is matter? Anything which occupies space and has mass is known as matter. For example, this blackboard, इसके पास भी mass है अपना, ठीक है, इसके पास भी अपनी एक space occupy कर रहा है, so ये भी एक matter है. Okay, occupies space and has mass. Okay, और जो मैटर है वो तीन फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, सॉलिड में, लिक्विड में और गैस में. सो उन तीनों के बीच में हम डिफरेंस देखते हैं. सॉलिड, लिक्विड एंड गैस, इन तीनों के बीच में डिफरेंस क्या है? सॉलिड, ये ब्लैक बोर्ड भी एक सॉलिड है. इसकी क्या प्रॉपर्टीज हैं खुद सोच लो आप. डेफिनेट शेप है, डेफिनेट वॉल्यूम है, और इसमें जो पार्टिकल्स हैं वो क्लोजली पैक्ड हैं, तभी तो इसकी डेफिनेट शेप और डेफिनेट वॉल्यूम है. लिक्विड जो है, जैसे पानी जग में है, आपने उसको पलट दिया एक कंटेनर में, कोई से भी कंटेनर में ले लो, तो उसकी डेफिनेट शेप तो नहीं रही, क्योंकि वो जार से चला गया किसी कंटेनर में, उसने कंटेनर की शेप ले ली, तो डेफिनेट शेप तो नहीं रहा, लेकिन वॉल्यूम डेफिनेट है. पानी जो है वो कम नहीं हुआ, वो उतना ही है. ठीक है. और जो गैस है, एटमॉस्फेयर में आप देखते होंगे कि एटमॉस्फेयर इज फुल ऑफ मिक्सचर ऑफ गैसेस, तो जो इसके जो पार्टिकल्स हैं वो क्लोजली पैक्ड बिल्कुल भी नहीं होता है, वो फ्री होते हैं कहीं मूव करने के लिए. सो इसकी ना ही डेफिनेट शेप होती है, ना ही डेफिनेट वॉल्यूम. सो लिख देते हैं डेफिनेट शेप एंड डेफिनेट वॉल्यूम. डेफिनेट शेप इसकी नहीं होती है, इसकी डेफिनेट वॉल्यूम होती है. नीदर डेफिनेट शेप नॉर डेफिनेट वॉल्यूम. ओके, सो इन तीनों के बीच हमने डिफरेंस देख लिया है. सो अब इन देखते हैं कि सॉलिड जो है वो लिक्विड में चेंज हो सकता है, जो लिक्विड है वो गैस में चेंज हो सकता है. सो इनके बीच में रिएक्शंस देखते हैं कि कैसी होती है वो. सॉलिड है, यहाँ पे लिक्विड है और यहाँ पे गैस है. अब ये क्या क्या रिएक्शंस होंगी इसमें? सॉलिड से अगर आपको लिक्विड में जाना है तो आपको हीट करना पड़ेगा, लिक्विड से गैस में हीट. अब गैस यहाँ से देखते हैं, अब हम गैस से लिक्विड में जाना है तो सिंपल सी बात है, कूल होगा वो चीज, और लिक्विड से सॉलिड जाना है, कूल होगा. फॉर एग्जाम्पल अगर आप फ्रीजर में पानी रखते हो तो आपको पानी नहीं मिलता, आपको बर्फ मिलती है जो कि सॉलिड होती है, और जब आपने कूल किया पानी को तो वो बर्फ में चेंज हो गया. ये होती है रिएक्शंस. और सॉलिड जैसे कि आपने कैंडल होती है, कैंडल को अगर आप गैस के ऊपर रखोगे तो मोम बन जाता है वो, जो कि वो लिक्विड में चेंज हो, आप इसको हीट कर रहे हो. ठीक है, ऐसी रिएक्शंस होती है. अब हम देखते हैं कि मैटर किन किन फॉर्म में एग्जिस्ट करता है. वो तो हमने देख लिया कि सॉलिड, लिक्विड और गैस में, लेकिन हम मैटर के कितने टाइप्स होते हैं वो हम देख लेते हैं. मैटर दो फॉर्म में करता है वो, मिक्सचर और प्योर सब्सटेंसेस में. मिक्सचर जैसे कि आपने सुगर सॉल्यूशन इन वाटर, आपने पानी के अंदर डाल दिया चीनी, तो वो एक बन गया शुगर सॉल्यूशन, तो वो एक मिक्सचर है. अब मिक्सचर जो होते हैं वो दो टाइप के होते हैं, होमोजीनियस और हेट्रोजीनियस. देखते हैं. होमोजीनियस और हेट्रोजीनियस. होमोजीनियस हम उसमें कहेंगे जैसे कि शुगर सॉल्यूशन है, तो पानी में आपने चीनी डाली, बिल्कुल अच्छी तरीके से घुल गई है, तो उसमें हम कहेंगे होमोजीनियस, जिसमें कंपोजिशन इज यूनिफॉर्म थ्रू आउट. और हेट्रोजीनियस जिसमें कि कंपोजिशन बिल्कुल भी
यूनिफॉर्म नहीं होता है। जैसे कि आपने सैंड के अंदर डाल दिया चीनी या फिर शुगर, कुछ भी डाल दिया, चीनी और शुगर तो एक हो गया, सैंड के अंदर आपने डाल दिया सॉल्ट, तो वो कभी घुलेगा नहीं, तो इसलिए उसे कहेंगे हम हेट्रोजीनियस। ओके, प्योर सब्सटेंसेस जो होते हैं वो दो फॉर्म होती है उनकी। एलिमेंट्स और कंपाउंड्स। अब एलिमेंट क्या होता है और कंपाउंड्स क्या होते हैं, जिसमें आपको पता ही लग रहा होगा भाई ये दोनों डिफरेंट चीजें हैं। एलिमेंट्स अलग है, कंपाउंड्स अलग है। एलिमेंट एटम्स ऑफ, मतलब जिसमें कंसिस्ट ऑफ ओनली वन सिंगल टाइप ऑफ पार्टिकल्स, जिसमें सिर्फ एक सिंगल टाइप ऑफ पार्टिकल्स होते हैं। फॉर एग्जाम्पल हाइड्रोजन है, H प्लस H बना लिया इसने H2, ये एक एटम है, ये भी एक एटम है, बट इसने क्या बनाया है, ये मॉलिक्यूल बना दिया इसने। ये तो एलिमेंट जो होता है वो पार्टिकल्स उसमें एटम के भी हो सकते हैं और मॉलिक्यूल के भी, ठीक है। अब एटम हुआ हाइड्रोजन और ये H मॉलिक्यूल, और एलिमेंट क्यों है ये, क्योंकि बिकॉज हमने इसके अलावा हाइड्रोजन के अलावा हमने इसमें कुछ यूज नहीं किया है, हाइड्रोजन ही है बस। तो हमने क्या कहा था, कंसिस्ट ऑफ ओनली वन सिंगल टाइप ऑफ पार्टिकल्स, ठीक है। अब मॉलिक्यूल क्या होता है, जैसे फॉर एग्जांपल आपने देखा होगा कुछ पार्टिकल्स कुछ एटम्स होते हैं जो कि कंबाइंड फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं, और जो केमिस्ट्री है पूरी वो स्टेबिलिटी के ऊपर है। जो भी ये पूरा जितने भी मॉलिक्यूल्स हैं ये हमेशा स्टेबल होना चाहते हैं, तो इसलिए कंबाइंड फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं। फॉर एग्जांपल ऑक्सीजन है, O प्लस O2 है, ये है पूरा एलिमेंट, लेकिन ये क्या है, मॉलिक्यूल, ये क्या है, एटम। ओके, ये आपको डिफरेंस समझ आ गया। अब देखते हैं कंपाउंड क्या होते हैं। कंपाउंड क्या होते हैं, एटम्स ऑफ ऑल डिफरेंट एलिमेंट्स, मतलब डिफरेंट एलिमेंट्स में सिर्फ सिंगल टाइप थे, इसमें क्या है, डिफरेंट, जो बहुत चीजों के मिक्सचर से बना हो, मतलब बहुत चीजों से मिलके बना हो, जो जैसे कि H2 है, पानी है, ये किससे मिलकर बना है, HO और H। इसमें क्या है, दो हाइड्रोजन है और एक ऑक्सीजन है, तो मीन्स ये तो कंपाउंड हो गया, क्योंकि इसमें देखो सिंगल टाइप तो नहीं है, इसमें दो टाइप हो गए, जिसमें कि दो से ज्यादा टाइप्स हो, जिसमें दो से ज्यादा मिलावट हो, उसे हम कहते हैं कंपाउंड। एटम्स ऑफ ऑल डिफरेंट एलिमेंट्स, ये हाइड्रोजन का एटम है, ये ऑक्सीजन का एटम है, सो ये हो गया हमारा कंपाउंड। ये सब आपको समझ आ गया होगा, आई होप। हम देखते हैं एसआई यूनिट्स क्या होती हैं। एसआई यूनिट्स जैसे कि लेंथ है, उसको हम डिनोट करते हैं एल से, लेकिन मेजर होती है मीटर में। और जैसे कि मास है, उसको किलोग्राम में होता है, सॉरी हम डिनोट किससे करते हैं, एम से, और मेजर किस में होता है, वो किलोग्राम में। टाइम है, टाइम को डिनोट करते हैं हम टी से, और मेजर सेकेंड्स में करते हैं हम उसे। करंट है, इलेक्ट्रिक करंट, फिजिक्स में आपने पढ़ा ही होगा इलेक्ट्रिक करंट, तो जो कि डिनोट होता है आई से, और इसकी यूनिट होती है एम्पियर। टेम्परेचर है, टी से डिनोट होता है, लेकिन मेजर किस में होता है, केल्विन में होता है। ल्यूमिनियस इंटेंसिटी डिनोट होती है आईपी से, आईवी से, और यूनिट होती है इसकी कैंडेला, सीडी। ओके, सो ये थी आपकी सारी एसआई यूनिट्स, यू कैन नोट इट डाउन ऑन योर नोटबुक। सो अब हम देखते हैं कि मास क्या होता है, वेट क्या होता है, टेम्परेचर क्या होता है, ये सब चीजें हम देखते हैं। फर्स्ट मास, चलिए मास और वेट दोनों एक साथ देख लेते हैं। मास और वेट में डिफरेंस क्या होता है। मास ये रहा, वेट ये रहा। मास जो होता है वो कांस्टेंट रहता है हमेशा, और जो वेट होता है वो वेरी करता रहता है। क्यों वेरी करता है, अगर ग्रेविटी जीरो हो गई तो वेट ऑटोमेटिकली जीरो हो जाएगा, क्योंकि वेट वो होता है जो फोर्स ग्रेविटी एक्सर्ट करती है एक पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट पे। फॉर एग्जाम्पल इस ब्लैक बोर्ड का वेट क्या होगा, जो कि ग्रेविटी इस पे एक्सर्ट कर रही है नीचे से। ओके, और मास जो होता है जो उसका
प्रॉपर जो उसका जैसे कि वेट हो, प्रॉपर कैसे कह सकते हैं, मतलब जो भी जिसमें होता है अमाउंट ऑफ सब्सटेंस, मास। ओके, मास जो होता है वो कांस्टेंट होता है, जो वेट होता है वो वेरी करता है। लिख देते हैं, मास जो होता है वो कांस्टेंट होता है और वेट जो होता है वो वेरी कर जाता है। वेट जीरो हो सकता है बट मास कैन नेवर बी जीरो, बिकॉज वेट ग्रेविटी से रिलेशन है और ग्रेविटी जीरो हो सकती है तो वेट भी जीरो हो सकता है। ओके, तो हम देखते हैं वॉल्यूम। वॉल्यूम जो होता है वो लेंथ क्यूब होता है और इसकी जो ऐसा यूनिट होती है वो मीटर क्यूब होती है। लेंथ की मीटर, सो मीटर क्यूब। ओके, अगर आपको किसी कमरे का वॉल्यूम निकालना है तो आप उसकी लेंथ का क्यूब कर दीजिए, आपको उस कमरे का वॉल्यूम मिल जाएगा। अब हम देखते हैं डेंसिटी। डेंसिटी का फॉर्मूला बहुत आसान है याद रखने के लिए, मुरादाबाद जो आपने सुना होगा, m इज इक्वल टू बी इंटू डी, m मुरादाबाद। ओके, d इज इक्वल टू v अपॉन m, डेंसिटी इज इक्वल टू मास अपॉन वॉल्यूम। वैसे तो खैर मुझे तो ऐसे ही याद है, डेंसिटी इज इक्वल टू मास अपॉन वॉल्यूम। आप ऐसे कर सकते हो मुरादाबाद। ओके, एमबीडी, एमबीडी बोलते हैं ना, एमबीडी, तो ऐसे करके। डेंसिटी क्या होता है, एम क्या है यहाँ पे, एम है अमाउंट ऑफ सब्सटेंस, और बी क्या था, वॉल्यूम। तो इसकी यूनिट क्या होगी, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस किसमें होता है, किलोग्राम में, वॉल्यूम मीटर क्यूब में, सो केजी एम माइनस क्यू, ये इसकी यूनिट हो गई। याद रखने की जरूरत नहीं है, आप ऐसे भी निकाल सकते हो इसे। अब हम देखते हैं टेम्परेचर। टेम्परेचर 3 यूनिट्स में मेजर होता है, सेल्सियस, फ़ारेनहाइट एंड केल्विन। इन तीनों की हम स्केल्स बना लेते हैं। ये हमने स्केल बना ली है। ये है 0 डिग्री सेल्सियस, ये है सिर्फ 100 डिग्री, ये है 30। एक्चुअली नॉइस बहुत हो रही है, आई एम सॉरी फॉर दैट। 32 डिग्री फ़ारेनहाइट एंड 212 डिग्री फ़ारेनहाइट। केल्विन 273.15 और ये 373। ये हो गया यहाँ पे फ्रीजिंग पॉइंट और ये हो गया यहाँ पे बॉइलिंग पॉइंट। ये हो गया यहाँ पे बॉइलिंग पॉइंट। ओके, अब कभी कभी क्वेश्चन ऐसा आ जाता है, ये आपको निकालना है भाई फ़ारेनहाइट में क्या होगा। अब हमने डिग्री सेल्सियस दे दिया, आपको निकालना है भाई डिग्री फ़ारेनहाइट में टेम्परेचर कैसे निकाले आप। इसके लिए फॉर्मूले होते हैं, बता देते हैं। आपको चेंज करना है सेल्सियस टू फ़ारेनहाइट, C टू F। तो डिग्री F इज इक्वल टू 9/2 डिग्री सेल्सियस प्लस 32। ये हो गया फॉर्मूला आपका। अब डिग्री सेल्सियस टू केल्विन, K इज इक्वल टू डिग्री सेल्सियस प्लस 273.15। आप डिग्री सेल्सियस की वैल्यू पुट कर देंगे तो आपको डिग्री फ़ारेनहाइट में मिल जाएगा या आपको केल्विन में मिल जाएगा टेम्परेचर। ठीक है, इन फॉर्मूले को यूज करके आप इसको लिख लीजिए, बहुत काम आते हैं। और यहीं से आप फॉर्मूला निकाल सकते हो जिसका डिग्री सेल्सियस का। चलिए निकाल भी देख लेते हैं कि डिग्री सेल्सियस टू डिग्री फ़ारेनहाइट क्या था, 9/2 C प्लस 32। अब हमें इसे निकालना है, अगर हमें चेंज करना डिग्री फ़ारेनहाइट टू डिग्री सेल्सियस तो देखते हैं। 2 डिग्री F इज इक्वल टू 9 डिग्री C प्लस 32, 2 डिग्री F First you have to take LCM. Like this. ये हो गया फॉर्मूला। अगर आपको डिग्री फ़ारेनहाइट टू डिग्री सेल्सियस में जाना है तो आपको डिग्री फ़ारेनहाइट की आप वैल्यू पुट कर देंगे यहाँ पे और डिग्री सेल्सियस में आपको टेम्परेचर मिल जाएगा।
अब जैसे कि आपको बता दें कि जो टेम्परेचर है बिलो 0 डिग्री सेल्सियस निगेटिव होता है। टेम्परेचर बिलो 0 डिग्री क्या होता है? निगेटिव। निगेटिव। सो ये केल्विन में तो नहीं होता, क्योंकि केल्विन में कहाँ से स्टार्ट होता है स्केल? 273.15 से लेके 373, तो इसमें तो 0 डिग्री है ही नहीं कहीं पे भी, लेकिन सेल्सियस में होता है, इसमें नेगेटिव वैल्यूज आती हैं। ओके, सो आज सिर्फ यहीं तक, ये मेरा पार्ट 1 है, मैं पार्ट 2 बनाऊंगी अभी। ओके, सो आई होप कि आपको ये सब समझ आ गया जो भी सब मैंने आपको पढ़ाया हो। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में टाइप करके आप मुझसे पूछ सकते हैं। ओके, थैंक यू एंड प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू।